हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपको ये चैनल स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं ये सब कुछ अनबॉक्स करने वाली हूँ। तो चलिए फर्स्ट मैं इससे स्टार्ट करती हूँ। ये है कुछ पेंसिल्स, सो गाइस ये दोनों सेम है, इससे सीटी भी बचता है। मैं आपको दिखा रही हूँ, रुकिए। तो गाइस आप लोग देख रहे हैं मेरे, मतलब मैंने हेयर काट लिया है। चलिए बचा लिया, आपने देखा। तो नेक्स्ट देखते हैं। ये तो मैंने आपको दिखा दिया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में ये दिखा, ये है कुछ 5 शेड्स फ्रेगनेंस वाले पेन। एक का रेट है 5 रुपीज़ एंड 5 का रेट है 25। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं। इसके पीछे लगा है ऐसे। वाओ गाइस, ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। ये पेन्स बहुत ही ब्यूटीफुल है अगर मैं सच बोलूँ तो। एंड चलिए इस पेन से कुछ लिख के भी देखते हैं। कुछ लिख के देखते हैं। मैं ये मिनी बुक ले रही हूँ। लाइक कर देना गाइस। तो ये मतलब इसका फ्रेमनेस बहुत ही अच्छा है। सो चलिए इसे और इसे मैं साइड में रख देती हूँ। चलिए मैं सेकेंड ये वाला दिखा दूँ। ये है 5 पेंसिल्स, पेन वाले भी हैं। एंड यहाँ पे ऐसे हैं। ये मतलब ये वाले और ये वाले सेम टू सेम है। एंड ये पूरा पैक का रेट 50 एंड एक का रेट 10 रुपीज़ है। एंड चलिए इसे भी अनबॉक्स करते हैं। एक का कैप खोल के करें। वाओ गाइस, ये पेंसिल कितने अच्छे हैं। एंड ये वाले तो सीटी वाले हैं, ये दोनों। एंड ये दोनों इधर ही रख देते हैं। एंड ये एक मैं बजा के दिखाती हूँ, मतलब फैन। आपने देखा ये घूम रहा है क्योंकि मैं इसमें ग्लो दे रही हूँ। एंड इसे भी साइड में रख देते हैं। एंड इस पैकेट। एंड मैं अब सेकंड ये नोटबुक दिखाती हूँ। ये नोटबुक है 5 रुपीज़ वाले, 10 रुपीज़ वाले भी आपको मिल जाएगा। ये क्लासमेट के हैं, मैंने 2 लिया है खरीद के। तो ये मेरा मिनी ब्लॉग है स्टेशनरी का। एंड ये दैट इज़ आवर बिग 50 कलर ऑयल पेंट सेट। इसमें 50 शेड्स भी है, यहाँ पे लिखा है। एंड इसमें एक मतलब कलर मिक्सर भी दिया है। एंड सो इनको मैं साइड में रख देती हूँ ठीक से। तो मैंने उन्हें ठीक से रख दिया। एंड चलिए इसे खोलते हैं इधर से। आपको दिख रहा है। एंड इसके साथ और भी एक चीज़ मिला है, और ये कलर ऐसे करते हैं ना। एंड देखिए इसमें पूरा 50 शेड्स है। एंड आप ये देख सकते हैं, यही वो कलर मिक्सर है, कलर मिक्स करता है। एंड यहाँ बहुत ही ब्यूटीफुल कलर्स है। एंड यहाँ पे हमें एक ग्लिटर भी मिलता है, मैंने निकाल के कहीं और रख दिया, मुझे पता नहीं। एंड देख सकते हैं। वैसे मैं इन सब चीज़ जो मैंने आपको अभी दिखाया, सब कुछ मैं परसों लाई थी। क्या हुआ कि मैं परसों से अब तक इंतज़ार करते आई थी कि कब वीडियो बनाऊंगी। मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था।
स्कूल से ट्यूशन से आर्ट क्लास, इतना मतलब डांस क्लास, इतना कुछ है, मतलब मैं क्या बोलूँ। तो मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था। तो आज मुझे टाइम मिल गया है क्योंकि आज सेकेंड सैटरडे है एंड मेरा स्कूल बंद है। सो स्कूल के टाइम में मैं आपको ये दिखा रही थी। सो चलिए, ये भी मेरा दिखाना हो गया। मैं सबको आपको दिखा रही हूँ। Like, share, subscribe.